हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। बच्चों, आप सबकी छुट्टियां ख़त्म हो गई हैं, लेकिन अभी कोविड-19 यानी कोरोना वायरस का डर ख़त्म नहीं हुआ है। तो आपको अभी घर से बाहर नहीं निकलना है। घर में रहकर ही आप बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ और ऐसे ही क्रिएटिव काम कर सकते हो। बच्चों, आज मेरी इस वीडियो में मैं आपको 3 डिफरेंट तरीके से कलर्ड पेपर्स के साथ बर्ड्स यानी कि पक्षी बनाने सिखाऊंगी। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि मेरे चैनल के लेटेस्ट अपडेट्स आपको इसी तरह से मिलते रहें।